हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। हेलो दोस्तों, आपको सबसे पहले जाना अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने का सिंपली सर्च कर देना जेड आर्चिवर। करने के बाद सिंपली इस ऐप को डाउनलोड कर लेना जैसे मैंने कर रखा। करने के बाद सिंपली आपको कोई से भी एक ब्राउज़र पे जाना है। जाने के बाद मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पे पेस्ट कर देना। पेस्ट कर देने के बाद आपको ये दोनों फाइल डाउनलोड कर लेनी है। कर लेने के बाद सिंपली आपको अपने जेड आर्चिवर में जाना है। जेड आर्चिवर में जाने के बाद सिंपली आपने जहाँ डाउनलोड करी वहाँ फाइल को ढूंढ लेनी है। जैसे मेरी उसी डाउनलोड में मैं दिखाता हूँ। इसी डाउनलोड में जाने के बाद आपको इंस्टॉल कर लेनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपको डन कर देना है। डन करने के बाद इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर देनी है। एक्सट्रैक्ट करने का वीडियो लंबी ना हो जाए, मैं वीडियो पॉज कर देता हूँ, आगे दिखाता हूँ आपको। एक्सट्रैक्ट होने के बाद आपको इस फाइल को कट कर लेनी है। ओबीबी वाले को अंदर जाना है, कट कर लेनी है। कट करने के बाद सिंपली डिवाइस मेमोरी में जाना है। डिवाइस मेमोरी में जाने के बाद आपको एंड्रॉयड ढूंढना है अपना। एंड्रॉयड में जाने के बाद ओबीबी में जाने के बाद हमें पेस्ट कर देनी है। पेस्ट कर देने के बाद सिंपली यहाँ पे एक और फाइल है, डाटा के अंदर जाके इसे भी कट कर लेनी है। फिर जाना है अपने डिवाइस में जाने के बाद एंड्रॉयड में जाने के बाद डाटा, इसको यहाँ पेस्ट कर देनी है। पेस्ट करने के बाद सिंपली आपको अपनी गेम ओपन करनी है। मैं करके दिखाता हूँ आपको। होने के बाद देख लेना दोस्तों, गेम चलने वाली है। देख लो दोस्तों, चल गई है। My name is Peter Parker. I can do chemistry in my sleep. Being popular, I feel like I'll never